अबे सल्लू, शाहरुख यार, मैं भूतिया दुनिया में बहुत बोर हो गया हूँ। कुछ फन और चिल करना चाहता हूँ। चलो ना कहीं बाहर घूमने चलते हैं। हाँ सैफू, हम ना इंसानों की दुनिया में ट्रेन में घूमने चलते हैं। हमने सुना है वो लोग ट्रेन में भी जाते हैं, तो मजा करते हुए जाते हैं। अरे हाँ सल्लू, तू बिल्कुल झकास बोला। अरे मैं तो अपनी डार्लिंग करीना चुड़ैल को ले आऊंगा। हम दोनों ट्रेन में बहुत मजे करेंगे। अरे मैं अपनी कटरीना डार्लिंग को ले आऊंगा। अबे यार, ये चीटिंग है। तू कटरीना को ले गया और ये करीना को ले गया, तो मैं किसको ले जाऊं? ओए, भूल गया तू शादीशुदा है। चुपचाप से गौरी भाभी को ले जा, नहीं तो वो तुझे मार के काला कर देंगी। अरे अरे अरे, मैं तो भूल ही गया था, मेरी शादी हो रखी है। ठीक है, सामान बांध लो, आज शाम को ही हम निकल रहे हैं। पता नहीं लोग ट्रेन में कैसे रहते हैं, देखते हैं आज जाकर। कुछ ही देर बाद अपनी प्रेमिकाओं के साथ तीनों सामान बांधे आ जाते हैं और हाथ में मोमबत्ती लिए दूसरी दुनिया में जाने का आह्वान करते हैं। तभी गोलाकार में बिजली जैसी रोशनी के अंदर से निकलकर वह इंसानी दुनिया में आ जाते हैं, जहां उनके सामने बदनाम मुन्नी नाम का एक स्टेशन आता है। अरे वाह, हम दूसरी दुनिया में आ गए। बल्ले बल्ले। सैफू, ये तुम मुझे यहाँ ले आए? हम यहाँ मजे तो कर पाएंगे ना? अरे बिल्कुल बिल्कुल, चलो अपना स्टेप करें। अरे वाइट वाइट फेस देखे दिल वो बीटिंग फास्ट, ससुरा डांस मारे रे, ओ वेरी हैप्पी इन माय हार्ट, दिल डांस मारे रे, दिल डांस मारे दिल ये डांस मारे। सल्लू डार्लिंग, जरा देखना स्टेशन का नाम क्या है। लगता है तुम्हारी भाभी यहाँ भी बदनाम हो गई, तभी स्टेशन का नाम मुन्नी बदनाम पड़ गया। क्या? तो ऐसी बात पर जोरों से नाचो। मुन्नी बदनाम हुई डार्लिंग तेरे लिए, वो झंडू बाम हुई डार्लिंग तेरे लिए। अरे तुम लोगों को हो क्या गया है? हाँ, मैं करूं? तुझे देखा तो ये जाना सनम, प्यार होता है दीवाना सनम, अब यहाँ से कहाँ जाए हम, तेरी बाहों में मर जाए हम। तभी गौरी चुड़ैल अपना पर्स घुमाकर शाहरुख भूत के सर पर मारती है और कहती है, जब देखो हर जगह अपनी बाहें फैलाने लग जाते हो। यहाँ तुम्हारा कोई फैन नहीं है, समझे? यहाँ मैं हूँ। हे गौरी, अरे ऐसे मत करो। मेरे दोस्त हमें देखकर क्या बोलेंगे? ठीक है, अब दोबारा नहीं करूँगी। चलो ट्रेन में घूमने ले चलो ना, ट्रेन की यात्रा कराओ। तुम सब यहीं रुको, मैं ट्रेन की टिकट लेकर आता हूँ। भूतिया सल्लू टिकट काउंटर के अंदर घुसकर कोई सी भी 6 टिकट उठा कर ले आता है। देखो मैं टिकट ले आया, 5 मिनट बाद की ट्रेन है, हमें उसमें चढ़ना होगा। सल्लू बेबी, मुझे बहुत भूख लग रही है, पकौड़ी शकौड़ी लेकर आओ ना, यहाँ बन रही हैं। ओए, जा रहा है तो हमारा भी सामान ले आ। 2 चिप्स के पैकेट और 1 चाय मेरे लिए। सल्लू देवर जी, जरा मेरे लिए माजा की बोतल और पकौड़े ले आना। अरे मैं इतना सारा सामान कैसे लाऊंगा? शाहरुख, तू चल मेरे साथ, इन सबको तो मैं बाद में बताऊंगा। तभी दोनों भूतिया दोस्त ये सब सामान लेने जाते हैं कि इतने में उनकी ट्रेन आ जाती है और वह सभी ट्रेन में चढ़ जाते हैं और अपनी खाली सीट पर बैठ जाते हैं। तभी कैटरीना चुड़ैल कहती है, हम यहाँ ट्रेन में आ तो गए हैं, पर मजे कैसे करें? मुझे तो सब बोरिंग ही लग रहा है। अरे थोड़ी देर रुको, हमें नहीं पता लोग यहाँ कैसे घूमते हुए जाते हैं। लोगों को देखेंगे तो वही चीज करेंगे। बोला था ना तुमसे, मुझे भूख लग रही है, कुछ लेकर क्यों नहीं आए? अरे कोई बात नहीं कैटरीना, अभी ट्रेन में कुछ आएगा तो खा लेना। हाँ। तभी ट्रेन में सामान बेचने वाला आता है और कहता है, चाय वाला, चाय वाला, चाय वाला, बोलो चाय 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 चाय। 5 रुपए का कप, केवल 5 रुपए का चाय चाय चाय। अरे भैया, जरा 6 कप चाय देना। भूत चुड़ैल, अरे अरे भागो। अरे अरे अरे, हमें देखकर भाग क्यों गए? तुम दोनों की शक्ल देखकर भाग गया चाय वाला। अरे तुम पागल हो क्या सल्लू? हम सब भूत और चुड़ैल हैं और उन्होंने हमें ऐसे देख लिया, इसलिए डर कर भाग गए हो। अगर ये लोग हमसे यूं ही डरते रहे तो हम मजे कैसे करेंगे, खाएंगे पिएंगे कैसे? इंतजार करो, हमें उन्हें समझाना पड़ेगा। उन्हें तो लग रहा होगा कि हम उन्हें मारने या डराने आए हैं, पर ऐसा कुछ नहीं है।
तभी करीना चुड़ैल को जोर जोर से खांसी आती है और वह पानी मांगती है, तो पानी मांगने आगे के डिब्बे में जाता है, जहाँ इंसान उन्हें देखकर डर जाते हैं। भूत। अरे अरे क्या हुआ, इतनी आवाजें क्यों आ रही हैं? सैफू अब ठीक तो है ना? एक और भूत आ गया, बचाओ, कोई बचाओ, हमारी ट्रेन में भूत है। अरे प्लीज प्लीज हमसे डरिए मत, हम जानते हैं कि हम भूत और चुड़ैल हैं, पर हम आपको कोई नुकसान नहीं पहुंचाना चाहते। हम तो बस ट्रेन की यात्रा करने आए हैं। हाँ, हमारी बात का विश्वास कीजिए, हम बस आप लोगों की तरह ही खुश मिजाज जिंदगी जीने आए हैं, इस ट्रेन का अनुभव करने आए हैं। क्या मुझे पानी मिल सकता है? पानी पी लो। तभी करीना चुड़ैल पानी पी लेती है और वह दोनों चुड़ैल आकर इन लोगों को नमस्ते करती हैं, तो इनके प्रेमी भूत भी सबको नमस्ते करते हैं और इंसानी लोगों से कहते हैं, अरे ये भूतिया लोग हमें कुछ नहीं करने देंगे। मुझे ऐसा लगता है हमें इन पर विश्वास कर लेना चाहिए। हाँ हाँ, आओ बच्चों बैठो, पहली बार सफर कर रहे हो ना तुम लोग ट्रेन से? जी आपने बिल्कुल ठीक पहचाना। अरे तुमने कुछ खाया नहीं होगा ना? चलो हम सब मिलकर अब खाना खाते हैं। बहुत मजा आता है ट्रेन में, सब लोग एक दूसरे से प्यार से मोहब्बत से बात करते हैं, नाच गाना होता है। जो अलग अलग जगह से आता है वह अपने अलग अलग तरीके का खाना खिलाता है, अपनी बातचीत करता है। एक खाली सफर में अनजान लोग कैसे हम सफर बन जाते हैं, ये तुम्हें अनुभव होगा। जी आपने ठीक कहा। तभी ट्रेन में बैठे इंसानी लोग अपना खाने का डब्बा निकालकर बहुत ही इंसानों के साथ मिलकर बैठकर खाते हैं और हंसते हुए बातें करते हैं। अरे वाह जी, आपने तो बहुत ही अच्छा खाना खिलाया। आप सबका खाना बहुत बढ़िया है। या इट्स रियली वेरी टेस्टी लंच। बहुत ही फीका फीका हो रहा है, असली रंग जमाए क्या? जिंदगी एक सफर है सुहाना, यहाँ कल क्या हो किसने जाना। मेरे सामने वाली खिड़की में एक चांद का टुकड़ा रहता है, अफसोस ये है कि वो हमसे कुछ उखड़ा उखड़ा रहता है। मेरी बारी अब। चलिए चलिए चलिया, रूप चुरा ले तू ऐसी है चलिया, चलिए चलिए चलिया, हाथ ना आए तू ऐसी है चलिया। तभी एक बार फिर गौरी चुड़ैल अपने भूतिए शाहरुख को पर्स मार कर कहती है, सब अपनी गर्लफ्रेंड के लिए गाना गा रहे हैं, तुम मेरे लिए कुछ नहीं करोगे ना? अरे अरे जान बची तो आने दो। अरे आंटी प्लीज मैं गाऊंगा। तुमको पाया है तो जैसे खोया हूँ, कहना चाहूँ भी तो मैं क्या कहूँ, कायनात में तुम सा हंसी, तारीफ क्या है मैं उसे बता सकूं। हाय मैं मर जावा गुड़ खाकर। मैं भी परफॉर्मेंस दूंगी। तो मुंडा बिल्कुल देसी है, मैं कटरीना तो सोनी वे, मैनू काला चश्मा, मैनू काला चश्मा, मैनू काला चश्मा जचदा है गोरे मुखड़े पे। भाई साहब आप क्यों शांत बैठे हैं? अरे थोड़ा हमारे साथ नाच गा लीजिए। बिल्कुल बिल्कुल, ये लगा लिया हमने चश्मा और ये हमारा गिटार। अब देखिए जरा अंदाज। जाने जाना ढूंढे तुझे दीवाना, सपनों में रोज आए आ जिंदगी में आना सनम। अरे वाह भूतिया भाई, आपको तो अलग ही दबंग रुतबा है। हाँ तभी लोग प्यार से हमें चुलबुल पांडे बोलते हैं, चुलबुल पांडे। ट्रेन में भूतिया लोग इंसानी लोगों के साथ नाचते गाते मजे करते हुए अपने सफर को तय करते हैं। एक एक करके सारे इंसानी लोग अपने स्टेशन पर उतर जाते हैं। तभी वह बुढ़िया और राहुल कहते हैं, तुम्हारी भूतिया पार्टी के साथ हमें बहुत मजा आया, हमारा स्टेशन आ गया है, अब हमें जाना होगा। हाँ सच में आप लोगों ने हमारे सफर में 4 चांद लगा दिए। शायद फिर मुलाकात हो या ना हो। कोई बात नहीं, दोबारा मौका मिला तो जरूर मिलेंगे। हमें भी आपके साथ इस ट्रेन यात्रा में बड़ा आनंद आया, हमें भी चलना होगा। नमस्ते। बाय बाय, अच्छे से जाना आप लोग। इस तरह से वह भूतिया लोग करंट लगा स्टेशन पर उतर जाते हैं और एक दूसरे का हाथ पकड़ कर कहते हैं, वैसे इस ट्रेन यात्रा में बहुत मजा आया, इंसानी लोग भी बहुत अच्छे होते हैं। अब हमें अपनी दुनिया में वापस जाना होगा। हाँ बिल्कुल, तो चलो चलें।
तभी वो एक मंत्र बोलते हैं जिससे उनके सामने वही रोशनी वाला गोला आ जाता है, जिसके अंदर जाते ही वह अपनी भूतिया दुनिया में पहुंच जाते हैं।